अब हम बात करेंगे लिवर की डिजीज़ की। लिवर बड़ी कंडीशंस में बीमारी से ग्रस्त हो जाता है, जैसे किसी भी तरह के पीलिया में, वायरल हेपेटाइटिस से, फैटी लिवर से, अल्कोहलिक फैटी लिवर या नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर से, या एज ए पार्ट ऑफ मेटाबॉलिक सिंड्रोम। लिवर की बीमारियों के लिए एक ऐसी प्रेपरेशन चाहिए जो इसके लिए सेफ हो, क्योंकि पहले ही लिवर तंग है और उसके साइड इफ़ेक्ट्स ना हो। सेफ शॉप वाले एक हर्बल प्रेपरेशन लेके आए जो कि लिवर की बीमारियों में काफ़ी कारगर है। इसमें डाली गई चीज़ों में नागर मोथा, हरड़, बेड़ा, आंवला, सौंफ, काली मिर्च, पुनर्वा जैसी चीज़ें को शामिल किया गया है। ये सारी का मिश्रण लिवर की काफ़ी बीमारियों से उबरने में मदद करता है, उसकी सेल्स की रीजनरेशन और स्टिमुलेशन में कारगर है।